अच्छा, खैर खाई का अल्लाह के यहाँ इतना अजर सवाब है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे, वहां पर देखा एक ना लश्कर चींटियों का, यानी कीड़ियां जो होती हैं वो गुजर रही हैं। एक कीड़ी ने दूर से देखा कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, उसने सब कीड़ियों से कहा कि अपनी अपनी बिलों में दाखिल हो जाओ, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, वो आप सबको रौंद डालेगा और उसको पता भी नहीं चलेगा, खबर भी नहीं होगी और तुम्हारा रगड़ा निकल जाएगा, तो सब छुप जाओ। तो ये बात अल्लाह ताला को इतनी पसंद आई कि अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह नमल के नाम से एक सूरत उतार दी। यानी कि क्या है, वो चूंटी खैर खाई करती है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उस मोहब्बत में उसकी वो खैर खाई देखते हुए अल्लाह ने कुरान में सूरत नाज़िल कर दी उसके नाम से।